subscribe my channel and click the bell icon. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो। और आज की वीडियो में जो मैं बताने जा रही हूँ वो ये है कि अगर आपका लैपटॉप या कंप्यूटर आप इसको जो पावर बटन को ऑन करें और ये ऑन ना हो तो आपका बहुत सिंपल चीज़ है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो आप ट्रिक कह सकते हैं, टिप्स है, जो भी आप कहना चाहें, लेकिन मेक श्योर जो मैं चीज़ बताऊँ आप उसको वैसे ही लेवल में करेगा। उसके बाद अगर आपको लगे कि ये फिर भी ऑन नहीं हो रहा है देन आप जाइए और फिर आप रिपेयर वाले के पास जाके आप जो भी करवा सकते हैं, लेकिन उससे पहले आप एक बार ये ट्राई ज़रूर करेगा। ओके, जैसे आप देख रहे हैं मैंने ये लगाया हुआ है प्लग, ये ऑन है एंड देन अब मैं इसको ऑन करूँगी, देखिएगा बंद हो जाएगा। सी, अगर आपका भी ऐसी इश्यू आता है तो आपको बहुत सिंपल सा जो काम करना है, आपको इसकी बैटरी निकालनी है। पहले आपको ये चार्जिंग वाले को निकाल देना है, अब इसकी बैटरी को भी निकाल देना है। सी, ये बैटरी हम रख देंगे, अब इसको हम फोल्ड कर देंगे। अब हमने बैटरी जो है इसकी हमने यहाँ निकाल दी है, बैटरी को साइड पे हमने बैटरी निकाल दी है। अब हमें सिंपल क्या करना है, ये अभी हमें फिक्स नहीं लगाना है। अब हम लैपटॉप को ऑन करेंगे और तकरीबन इसको 30 सेकंड के लिए रखेंगे। अगर आप चाहो 1 मिनट के लिए भी रख सकते हैं, थोड़ा पेन होता है लेकिन आपको इसको होल्ड करके रखना है। सी, मैंने इसको तकरीबन 1 मिनट के लिए रखा है। अब मैं इसको हटा दूंगी। अब नॉर्मली हमें क्या करना है, हमें जो इसका चार्जर है वो लगा देना है। अब हम इसे डायरेक्ट ऑन करेंगे। सी, ये चल गया। एक और चीज़ भी है, अगर जैसे बिलफर्ज आपका ये प्रॉब्लम कर रहा हो तो कभी कभी चार्जिंग का ये भी प्रॉब्लम करता है, इसको भी आप चेंज करवा सकते हैं। इसकी प्राइस बहुत चीप होती है, पाकिस्तान में 100 रुपये हैं, और जो इसका सिंपल सा जो तार होता है, और ये बिल्कुल ठीक होता है, ये ही ज़्यादा ख़राब होता है। और सेकंड होता है दुबई में लें तो आपको 5-10 दिरहम का मिलेगा, बहुत चीप प्राइस है इसकी, तो आप आराम से ले सकते हैं। ये कभी भी ख़राब हो सकता है, इसमें कोई वारंटी नहीं होती है कि 2-3 महीने चलेगा। मेरा ये लास्ट टाइम 3 महीने चला था, फिर मैंने चेंज किया, और अब जो प्रॉब्लम थी वो मैंने जस्ट इसमें प्रेस किया बटन और ये ऑन हो गया। इंशाल्लाह आप भी ट्राई करें, दोनों चीज़ करके देखें, आपका काम करेगा। फिर मुलाकात होगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।